हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। तो अगर आपके भी एयर स्पीकर से लो साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है तो मैं आपको इस वीडियो के अंदर इसका सॉल्यूशन बताऊंगा। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखो, चैनल पर नहीं सब्सक्राइब कर देना। चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कई बार आपने देखा होगा सब अपने फ़ोन को जब आप न्यूली परचेज करते हो तो उस टाइम पे आपके एयर स्पीकर से काफ़ी प्रॉपर साउंड आता है। आपके वॉल्यूम भी जो है काफ़ी ज़्यादा लाउड होता है, क्लीन साउंड आता है और काफ़ी अच्छी तरीके से आप समझ भी पाते हो कि एयर स्पीकर में क्या बोला जा रहा है। लेकिन जैसे ही आपका फ़ोन ओल्ड होते जाता है तो उस टाइम पे धीरे धीरे आपको जो एयर स्पीकर वॉल्यूम है वो डाउन होते जाता है। तो आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपको मैं इस वीडियो के अंदर फुल डिटेल में बताऊँगा। इसके सॉल्यूशन के लिए गाइस आपको चाहिए कुछ इस तरीके की चीज़। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये एक छोटा सा ब्रश है जिससे हम साफ करेंगे अपने एयर स्पीकर को। तो एयर स्पीकर में क्या होता है कि जब भी आप फ़ोन को यूज़ करते रहते हो तो उस टाइम पे आपके एयर स्पीकर के अंदर काफ़ी ज़्यादा कचरा फंस जाता है। इस वजह से आपको जो वॉल्यूम वो काफ़ी ज़्यादा लो हो जाता है और आपको सुनाई भी नहीं देता कि क्या बोला जा रहा है एयर स्पीकर के अंदर से, और आपको मजबूरन जो है स्पीकर को ऑन करना पड़ता है कॉलिंग वगैरह के टाइम पे। तो इसको आप यूज़ कर सकते हो, अदरवाइज आप कोई भी ब्रश वगैरह को यूज़ कर सकते हो। तो आप चेक कर लेना कि आपके पास कौन सा है। मेरे पास ये वाला ब्रश है तो मैं इसको यूज़ करूँगा और आपको प्रॉपर्ली इसको क्लीन करना होगा। तो यहाँ पर अंदर में काफ़ी ज़्यादा कचरा फंस जाता है आपके एयर स्पीकर के अंदर, तो आपको जो कुछ इस तरह के इसको क्लीन कर लेना। और अगर आपके डीपली काफ़ी ज़्यादा जो एयर स्पीकर के अंदर कचरा वगैरह फंसा हुआ है इसको प्रेस कर देना। अगर आपके पास पतला सा कोई सुई वगैरह होगा तो वहाँ पर आपको अंदर इसको डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा आपको इसको घिस देना है। उसके बाद ब्रश से आपको इसके अंदर आपको इसको साफ कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपका काम हो जाएगा, आपके एयर स्पीकर से प्रॉपर्ली साउंड आने लगेगा। तो इस तरीके से मैंने जो है अपना एयर स्पीकर जब साफ किया तो मेरा जो साउंड है प्रॉपर्ली क्लीन आने लगा, कोई भी इश्यू नहीं हुआ। पहले की तरह जो नॉर्मली साउंड आता था काफ़ी ज़्यादा लाउड, उस तरीके से जो है मेरे एयर स्पीकर से साउंड आने लगा। तो प्रॉपर्ली कुछ इस तरीके से आप साफ कर लेना। और कई बार क्या होता है कि आपके हार्डवेयर के अंदर इशू होता है तो वहाँ पर आपके एयर स्पीकर से साउंड ही नहीं आता है, बिल्कुल भी साउंड नहीं आता है। आपको नॉर्मली जो आपका लाउड स्पीकर है उसको ऑन करना पड़ा। तो उस केस में आपके फ़ोन के अंदर आपका हार्डवेयर इशू हो सकता है। तो उसके अंदर आपको किसी शॉप में जाना होगा या फिर सर्विस सेंटर जाना होगा, वहाँ पर आपको फिक्स करवाना होगा। अंदर से आपके एयर स्पीकर का जो वायर वगैरह है वो कट जाता होगा, इसीलिए आपको साउंड नहीं आता होगा। तो वहाँ पर आपको हार्डवेयर इशू होगा, तो वहाँ पर आपको शॉप या फिर सर्विस सेंटर जाना होगा फिक्स करवाने के लिए। एंड अगर आपके फ़ोन के अंदर कुछ डस्ट वगैरह फंसा हुआ है तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से इसको आप साफ़ करके प्रॉपर्ली इसको आप फिक्स कर सकते हो अपने घर के अंदर बिना किसी खर्चे के। हो सकता है कि कुछ केसेस में आपको सर्विस सेंटर जाना पड़ जाए या फिर किसी शॉप में जाना पड़ जाए। तो इस तरीके से मैंने जो आपको बताया इसको आप डस्ट वगैरह को क्लीन कर लो, इससे आपका 100% जो है फिक्स हो जाएगा। मेरा भी फिक्स हुआ। मुझे लग रहा था कि मेरा जो स्पीकर है वो ख़राब हो चुका है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। इसके अंदर डस्ट जो है फंसा होता है, इस वजह से मेरे जो एयर स्पीकर से साउंड नहीं आ रहा था प्रॉपरली। तो यही था गाइस आपके लिए वीडियो। चैनल पर सब्सक्राइब करें से मोर अपडेट्स के लिए। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।